तो गाइस वेलकम बैक माय अनदर व्लॉग। तो भाई व्लॉग की शुरुआत करते हैं अपनी शॉप से। तो भाई अपने पास आई M315। देखो क्या लुक आ रहा है भाई इसका। और ये ना BMW है, मॉडिफाई कर रखी है। देखो इसमें मतलब थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशन हो रखी है। और बाकी भाई इसमें जो काम होगा ना वो दिखाता हूँ आपको। ये देखो खुली पड़ी है पीछे से और आगे से। भाई इसका इंजन वगैरह है ना, ऊपर से हेड खिला हुआ है ये देखो। तो इसमें से ना भाई आवाज़ आ रही थी, कई भाइयों की प्रॉब्लम होगी है तो इसके टैपेट वगैरह आवाज़ करते हैं ना भाई। इसमें से भाई एक चीज़ बता देता हूँ मैं आपको, जो आप एग्जॉस्ट वगैरह लगवाते हो ना, जब से इस भाई ने एग्जॉस्ट लगवाया है ना तब से इसके इधर से आवाज़ आ रही है भाई। जो ये टैपेट होते हैं ना इनमें से आवाज़ आ रही है। तो इसका अपन ने ना ये फ़ैन वगैरह सब खोल रखा है। तो ये सेट होंगे भाई इसके जो फ़ैन है ना, ये ना टैपेट ये सेट होंगे भाई। इनमें से आवाज़ आ रही है। जो भाई अपन एग्जॉस्ट लगवाते हैं ना तो प्रॉपर फिटिंग नहीं होती है ना एग्जॉस्ट की, तब होती है भाई ये प्रॉब्लम। अब भाई ने ना पूरा जो ओरिजिनल एग्जॉस्ट आता है ना वो वापस से लगवाया। ये देखो जो इसका सेंसर वगैरह है सब लगा हुआ है इसमें। तो अब इसमें से भाई अब हम टैपेट सेट कर देंगे ना, तब देखेंगे भाई इसमें से आवाज़ आती है या नहीं आती। बाकी भाई जो एग्जॉस्ट लगवाते हैं ना उसमें से प्रॉब्लम हो ही जाती है भाई। जो प्रॉपर फिटिंग नहीं होती ना एग्जॉस्ट की तब होती है प्रॉब्लम। तो भाई अगर आप एग्जॉस्ट वगैरह कुछ लगवा रहे हो ना तो प्रॉपर फिटिंग कराओ। और ऑयल ना टाइम पे अपना ऑयल चेक करो। जब ये ऑयल कम हो जाता है ना भाई तो ये प्रॉब्लम होती है भाई। ऐसी छोटी मोटी चीज़ें दिखाता रहूँगा। और ऑयल डलवाया भाई, जो ज़्यादा चलाने से ना ऑयल वगैरह बिल काला पड़ जाता है। देखो भाई कितना काला है, कितना ख़राब ऑयल निकला है इसमें से। और ज़्यादा नहीं अभी डलाया भाई, थोड़े दिन हो गए इसको, 500 किलोमीटर कुछ ऐसे चली है शायद ये। तो भाई ऐसे ही होता है इन स्पोर्ट बाइक्स में। बाकी और भाई कुछ चीज़ दिखाऊंगा, न्यू कोई चीज़ आएगी ना वो दिखाऊंगा आपको। भाई अब देखो टैपेट की आवाज़ सुनो, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही। तो भाई बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही, एकदम सेट हो गए इसके टैपेट वगैरह। तो भाई इसके मीटर के बारे में बताता हूँ थोड़ा बहुत, जितना मेरे को पता है उतना बताता हूँ भाई। ऑन कर लो ना जे। तो ये देखो कूलेंट निकल गया पूरा हरा हरा। तो भाई ये हो गई इसकी चाबी ऑन। रुको 1 मिनट, ये देखो रुको, ये करते स्टार्ट। ये हो गई इसकी चाबी ऑन। तो भाई इसके ना LED है ना अलग है। तो जो न्यू MT आई है ना उसमें भाई अलग अपडेट आए हैं। उसका ना जो मीटर है ना वो भी अलग है। और उसमें ना यामा लिखा हुआ आता है और इसमें नहीं आता, ठीक है। तो भाई इसकी छोटी मोटी चीज़ों के बारे में बताता हूँ आपको। ये तो भाई सबको पता ही होगा, ये है न्यूट्रल की बत्ती। और ये TCS है भाई। जो बारिश वगैरह आती है ना तो भाई इस जो फिसलने से मतलब बचाता है ना वो है ये TCS, ठीक है। और जो ये है ना, ये जो अपनी बाइक इंजन वगैरह में जो मिस्टेक दिखाता है ना तो ये बत्ती जल जाती है। अभी भाई ये काम हो रहा है नीचे तो इसलिए भाई ये बत्ती जल रही है। और ये अपनी इंडिकेटर की हो गई, तो इंडिकेटर जल रहे हैं, ये बंद हो गए और ये ऑन हो गई, ठीक है। इसके नीचे है लो बीम हाई बीम और इसके नीचे ABS। तो व्हील वगैरह में काम आता है भाई ABS, सबको पता ही है। और भाई इनके ये 2 बटन के बारे में बताता हूँ। इससे भाई सेलेक्ट होता है, इसको अपन दबा के रखेंगे ना तो सेलेक्ट हो जाएगा। और इसको दबाएंगे ना तो ये रीसेट हो जाएगा।